मेरे पास एक मिनी बीटी स्पीकर है इंटेक्स का। आज मैं आपको इस पर चार्जिंग जैक लगा के दिखाऊंगा कि इसकी चार्जिंग जैक कैसे चेंज करते हैं। तो सबसे पहले तो हम इसकी ये जाली खोल लेंगे। ये कुछ इस तरीके से खुलेगा। इसको साइड कर लेते हैं। इसके 4 स्क्रू लगे हुए हैं इस पर, इसको निकाल लेंगे। दो स्क्रू निकल चुके हैं, तो स्क्रू बाकी निकलने बाकी रह गए। देखते हैं कौन सा लाइन निकले। एक वाले पॉइंट का निकला, एक वाले इस वाले पॉइंट का नहीं निकला। तो ये कुछ इस तरीके से होता है। ये इसका स्पीकर, ये इसकी बैटरी, और इस पे जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम ये वाले सेक्शन में है। आप देख सकते हो ये थी वो जैक, चार्जिंग जैक जो इसका टूट चुका है। ये जैक यहाँ से निकल चुका है बाहर को। ये देख लेते हैं कि जैक सक्सेस भी है या नहीं है। नहीं तो इसी जैक को हम दोबारा रीशोल्ड करके इस पर फिट कर लेंगे। थोड़ा सा हल्का पेस्ट ले लेंगे इसके लिए। इसे भी अच्छे से सोल्ड कर लेंगे थोड़ा। इसके लिए सबसे पहले काम हम क्या करेंगे, इसे डी शूटिंग वायर से इसकी जो शूटिंग है इसे निकाल लेते हैं। ये अच्छे से सोल्ड हो चुका है। थोड़ा सा सोल्डिंग ले लेंगे इसके लिए। अब जो इसका बेस है इसे भी थोड़ा सोल्ड कर लेंगे ताकि चार्जिंग लगाने पे ये जैक टूटे ना। आप देख सकते हो ये मैं अच्छे से सोल्ड कर चुका हूँ। इसकी पकड़ भी काफ़ी मजबूत हो चुकी है। थोड़े से चेक कर लेंगे, चेक करा के दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे लाइट देख रहे होंगे आप, इसे ऑन करके भी देख लेते हैं। पावर ऑन, ब्लूटूथ मोड। अभी सक्सेस हो चुका है। अब हम इसे फिट कर लेंगे। इसका चार्जिंग का जो सेक्शन था वो ओके हो चुका है। अब इसे पैक कर लेंगे पूरे फ़ोन को, सॉरी स्पीकर को पैक कर लेंगे। फिर कैप पैक करने के बाद मैं आपको एक बार फिर और दिखा दूंगा।
आप देख सकते हो ये अच्छे से फिट हो चुका है। अब इसको मैं आपको एक बार लास्ट बार चेक करा के दिखा देता हूँ। ये लगाया मैंने चार्जिंग जैक, और शायद कि इसकी यहाँ ग्रीन लाइट जल रही है इसके अंदर। इसे ऑन करके दिखा देता हूँ आपको। Power on. Bluetooth mode. तो ये था इसका कंप्लीट प्रोसेस, ये कंप्लीट हो चुका। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट कर देना। अगर वीडियो में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और ऐसी कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना, मैं रिप्लाई कर दूँगा। थैंक यू दोस्त, कीप वॉचिंग माय वीडियो।